Hi everyone and welcome back once again to the channel. In this video guys, we are going to talk about how we can score 70 plus in the merit section of the upcoming NABARD grade A examination. And I hope your preparations are going well, and this video will definitely boost your preparation, will definitely help you in achieving 70 plus marks in the merit section in the NABARD grade A examination. And yes, 70 plus marks, यहाँ पे मैं कुछ exaggerate नहीं कर रहा हूँ. It is possible. So many students, in the last year examination, so many students score 70 plus marks, right? So, it is possible for you as well, alright? So, let's move ahead and let's talk about how we can score 70 plus in the merit section. And yes, लाया जा सकता है, don't worry. But ये जो चीज़ें मैं आपको अभी बताऊँगा, ये आपको follow करनी पड़ेंगी religiously. Only then, you would be able to score this much marks, right? So first of all, talking about the pattern of merit section. Merit section में we have three subjects. We all know, मैं जल्दी से बता देता हूँ. I believe आप सबको पता ही होगा. GMA there will be 20 questions. ESI में there will be 40 questions. ARD में again 40 questions. So total 100 questions of 100 marks will be there. And हमारा target है कि हम 70 plus marks लेके आए उसमें से. ठीक है, ताकि हमारा जो phase one है वो easily clear हो, उसमें हमें कोई doubt ना हो, right? विदाउट एनी डाउट फेज वन के दिन से ही हम फेज टू की प्रिपरेशन शुरू करते हैं, राइट? बिकॉज क्या होता है कि अगर हम बाउंड्री पे झूल रहे होते हैं तो बड़ा मुश्किल हो जाता है कि क्या हमारा फेज वन निकलेगा या नहीं निकलेगा. ठीक है, अगर निकल जाता है तो हम एक हफ्ता वेस्ट कर चुके होते हैं, ठीक है, फेज वन के बाद. और अगर नहीं निकलता है तो अगेन मतलब बेसिकली यू आर वेस्टिंग योर टाइम. तो अगर हम 70 के आसपास मार्क्स स्कोर कर रहे होंगे तो हम श्योर रहेंगे कि यस, हमारा एग्जाम ये निकलेगा ही निकलेगा, राइट? So these are the three subjects which are there in the merit section. एक एक करके बात करेंगे हमें किस subject में क्या करना है और कहां से करना है, right? So first of all, talking about general awareness. अगर हम general awareness की बात करते हैं तो general awareness में मैंने आपसे हमेशा बोला है that the spotlight, the monthly magazine is your bible. अगर आप spotlight को religiously follow कर रहे हो then there is no need to worry about this general awareness section, because out of 20 questions, I believe 17 to 18 questions to aaram se ho jayenge. Baki 2-3 questions agar aap aur thoda sa dimag lagaoge to wo bhi ho jayenge, right? So for general awareness you can follow spotlight without any doubt. Bina kisi problem ke aap spotlight follow kar sakte ho. But yes, some of you must be following this affairs cloud current affairs PDF, so that is also good. Yes, isko bhi aap follow kar sakte ho. There is no problem in that. I am not here to promote my channel. I am not here to promote my website, right? So, आप इनमें से कुछ भी follow कर सकते हो, but इन दोनों के अलावा कुछ और follow मत करना. I would recommend you that, because बाकी जो monthly magazines है उसमें उतना detail में as per the pattern of the examination, as per the demand of the examination नहीं होता है. So, these two magazines can be used for general awareness. तो general awareness के लिए आपके लिए दो magazines are more than enough. Now you must be wondering, ठीक है पढ़ लेंगे, but the question is how many months, कितने महीने का हमें करना पड़ेगा. So the answer to this question is guys, 6 months at least आपको 6 महीने का करके चलना है. ठीक है, 6 months before the date of examination, यानी कि अगर 7 सितंबर को examination है तो आपको 25 अगस्त तक का spotlight करना है और पीछे चले जाओ 6 महीने तक, right? तो 6 महीने का current affairs is required for general awareness. Now for general awareness section, this much thing is enough. General awareness के लिए इतना काफी है, इतना करके जाओगे, that is enough, because अभी around 40-45 days बचे हैं examination के लिए. So मैं आपको ऐसी चीजें नहीं बताऊंगा जो कि इन आने वाले दिनों में possible ही ना हो. वैसे मैं आपको सब कुछ बता सकता हूँ कि static GK भी कर लो, polity भी पढ़ लो, थोड़ी सी geography भी पढ़ लो. So that is not required, right? Because we have to do the smart studies, and as per the smart study, you can rely on spotlight to ace the general awareness section of this examination, right? Now talking about economic and social issues. अगर हम economic and social issues की बात करते हैं ESI की, तो ESI is divided into two parts. One, ESI current affairs. Two, ESI static part, right? तो सबसे पहले हम बात करेंगे current affairs की, then we will move ahead to the static part, right? So current affairs में अब देखो अपनी तारीफ ज़्यादा क्या करूँ मैं? EIB 247 current affairs. This is exclusively for economic and social issues of RBI grade B and NABARD examination. और जो PIB 247 sessions में government schemes specially covered होती हैं, that is very very important for the upcoming NABARD examination, right?
इसके अलावा गवर्नमेंट स्कीम्स जो हम ऑलरेडी स्टार्ट कर चुके हैं ऑन यूट्यूब, ठीक है। बाकी एनरोल स्टूडेंट्स के पास एक पूरा कंपाइलेशन है गवर्नमेंट स्कीम का, तो वो उस कंपाइलेशन में जितनी भी स्कीम्स इंपॉर्टेंट है हमारे नबार्ड एग्जाम के लिए वो आपको करके जानी है, ठीक है। तो पीआईबी 247 सेशंस, गवर्नमेंट स्कीम सेशन, दिस इज फॉर ईएसआई करंट अफेयर्स। एंड ऑफ कोर्स अब ये सवाल बहुत बार लोग मेरे से पूछते हैं कि क्या ईएसआई के लिए हमें स्पॉटलाइट पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, तो यस यू हैव टू, बट नॉट द एंटायर स्पॉटलाइट, ठीक है। इन स्पॉटलाइट देयर आर वेरियस सेक्शंस, सो आउट ऑफ ऑल दोस सेक्शंस यू हैव टू स्टडी दीज 5 सेक्शंस फॉर ईएसआई पार्ट, राइट। एंड दीज आर रिपोर्ट्स एंड इंडाइसेस, जीडीपी फोरकास्ट, नेशनल न्यूज, इंटरनेशनल न्यूज एंड सम ऑफ द इंपॉर्टेंट स्टेट न्यूज, बिकॉज समटाइम्स दे आस्क क्वेश्चन फ्रॉम द स्टेट एज वेल। लाइक फॉर एग्जाम्पल अगर कोई बहुत अच्छी स्कीम लॉन्च हुई है किसी स्टेट की, तो उस स्कीम के बारे में पूछ लेते हैं दैट विच स्टेट हैज लॉन्च दिस स्कीम, राइट। सो दीज 5 सेक्शंस यू हैव टू कवर फ्रॉम स्पॉटलाइट फॉर ईएसआई करंट एज वेल। नाउ दिस इज फॉर फेज 1 एंड फेज 2 एज वेल, ये दोनों के लिए है, फेज 1 के लिए भी और फेज 2 के लिए भी। ये सवाल बहुत बार आता है कि फेज 2 के लिए हमें स्पॉटलाइट पढ़ना है या नहीं पढ़ना है, तो यस यू हैव टू एंड ओनली दीज 5 सेक्शंस, राइट। प्लीज डू रिमेंबर दिस। सो दिस इज द करंट अफेयर्स ऑफ ईएसआई, आई होप दिस इज क्लियर। फॉर ईएसआई करंट अफेयर्स यू हैव टू डू दिस मच थिंग, एंड टॉकिंग अबाउट पीआईबी 247, सो दिस यू ऑल्सो हैव टू डू फॉर द लास्ट 6 मंथ्स, बिकॉज देखो जनरली मैं ये रिकमेंड करता हूँ कि एक साल का कर लेना चाहिए, बट नाउ द टाइम इज नॉट लेफ्ट दैट मच, सो आई वुड रिकमेंड टू डू 6 मंथ्स पीआईबी 247 सेशंस बिफोर द एग्जामिनेशन, राइट। एंड गवर्नमेंट स्कीम्स का तो जितनी भी गवर्नमेंट स्कीम मैं आपको करा रहा हूँ सारी करके जानी है, एंड सेम विद द स्पॉटलाइट जो कि मैंने आपको बता दिया। एंड नाउ लेट्स टॉक अबाउट द ईएसआई स्टैटिक पार्ट। सी इन ईएसआई स्टैटिक पार्ट दीज आर सम ऑफ द इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जिसमें से मोस्ट ऑफ द क्वेश्चंस आपके एग्जाम में आने वाले हैं और हमेशा आते रहे हैं। लाइक फॉर एग्जाम्पल नेशनल इनकम, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक, यू कांट अफोर्ड टू लीव दिस टॉपिक। देन वी हैव अनदर टॉपिक एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट, जिसमें हम जो हमारा बैलेंस ऑफ पेमेंट है, बैलेंस ऑफ ट्रेड है, इन सब चीजों के बारे में पढ़ते हैं, राइट। दिस इज ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। नेशनल, इंटरनेशनल एंड रीजनल ऑर्गेनाइजेशन, दिस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, यू कैन एक्सपेक्ट एटलीस्ट 2 or 3 क्वेश्चन फ्रॉम दिस सेक्शन, राइट। इन्फ्लेशन, सीपीआई, WPI, ये सारी चीजें। सोशल सेक्टर्स में 2 सेक्टर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट, एजुकेशन एंड एम्प्लॉयमेंट। एजुकेशन में दे कैन आस्क यू क्वेश्चन फ्रॉम न्यू एजुकेशन पॉलिसी, राइट। एम्प्लॉयमेंट में दे कैन आस्क यू एनी क्वेश्चन विद रिस्पेक्ट टू एनी सर्वे, फ्रॉम एनी सर्वे, राइट। एंड इम्पॉर्टेंट कमिटीज, लाइक फॉर एग्जाम्पल लास्ट टाइम क्वेश्चन आया था कि बैंक बोर्ड ब्यूरो कौन सी कमिटी के रिकमेंडेशन पे बनाया गया था, पीजेएनआई कमिटी, आई होप आप सबको पता होगा। तो इस तरीके की जो इंपॉर्टेंट कमिटीज हैं, दीज आर ऑल्सो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट फॉर योर ईएसआई स्टैटिक पार्ट। सो दिस मच स्टैटिक अगर आपने कर लिया, ठीक है, तो आई थिंक आपका इनफ रहेगा। बट मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि ये इंपॉर्टेंट है, हो सकता है एग्जामिनेशन का पैटर्न चेंज हो जाए और उसमें से कुछ और ही आ जाए सरप्राइजिंगली, बट जनरली ऐसा नहीं होता है। तो बेस्ड ऑन दी प्रीवियस पेपर्स, बेस्ड ऑन दी प्रीवियस एक्सपीरियंसेस, दीज आर वन ऑफ द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फ्रॉम ईएसआई स्टैटिक पार्ट। और वैसे भी जब आप इतना कर लोगे तो उसके बाद कुछ ज्यादा चीजें बचती नहीं है, राइट। एंड नाउ लेट्स टॉक अबाउट द एआरडी पार्ट, एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट। तो एआरडी इज अगेन डिवाइडेड इनटू 2 पार्ट्स, करंट अफेयर्स एंड स्टैटिक, राइट। सो फॉर करंट अफेयर्स एंड स्टैटिक वी हैव टू फॉलो डिफरेंट स्ट्रेटजीज। फर्स्ट ऑफ ऑल इफ आई टॉक अबाउट करंट अफेयर्स, अगर मैं करंट अफेयर्स की बात करूं तो अगेन नंबर 1 इज गवर्नमेंट स्कीम। अराउंड 7-8 क्वेश्चन तो गवर्नमेंट स्कीम्स के हो जाएंगे, ठीक है। 7-8 क्वेश्चंस विल बी फ्रॉम गवर्नमेंट स्कीम्स ओनली, राइट। सो उसके लिए तो हमें सबको पता है सेशंस आर गोइंग ऑन। देन फॉर एआरडी करंट अफेयर्स, फॉर एनरोल स्टूडेंट द एआरडी करंट मंथली पीडीएफ्स आर बीइंग प्रोवाइडेड, यू कैन डू दोस पीडीएफ्स, लास्ट 6 मंथ्स इज इनफ। एआरडी करंट वीडियोस हैव बीन स्टार्टेड फॉर बोथ द एनरोल स्टूडेंट एंड द यूट्यूब स्टूडेंट। यूट्यूब पे जो एआरडी करंट की वीडियोस चल रही हैं आप उस पे रिलाय कर सकते हो। एंड देयर आर वेरियस एआरडी रिपोर्ट्स गिवन इन द कोर्स टू द एनरोल स्टूडेंट्स, यू गाइस हैव टू डू दीज रिपोर्ट्स एज वेल, राइट। जैसे इसमें नबार्ड की एनुअल रिपोर्ट है फॉर एग्जाम्पल, इसके अलावा और भी कई सारी सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट रिपोर्ट्स हैं विच आर इंपॉर्टेंट फॉर द एग्जामिनेशन, राइट। एंड द स्टूडेंट्स जिनके पास, जो कि नॉन एनरोल है, जिनके पास ये पीडीएफ नहीं है, दे कैन विजिट द वेबसाइट, लेट मी टेल यू दिस सोर्स, कृषि जागरण, आप वहां से जाके पढ़ सकते हो।
ठीक है, तो वहां से आपका एग्रीकल्चर एआरडी करंट वाला पोर्शन पूरा हो जाएगा। बट यस, एआरडी करंट की वीडियोस यूट्यूब पे चल रही हैं, आप वो भी देख सकते हैं, राइट। तो दिस इज अबाउट एआरडी करंट अफेयर्स। एंड यस, एआरडी करंट अफेयर्स के लिए पीआईबी का सेशन भी इंपॉर्टेंट रहता है, तो पीआईबी तो हम ऑलरेडी अपने लिस्ट में डाल चुके हैं, ठीक है। मूविंग अहेड टू द एआरडी स्टैटिक पार्ट, नाउ दीज आर सम ऑफ द इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फ्रॉम द एग्रीकल्चर एंड रूरल डेवलपमेंट स्टैटिक पार्ट, ठीक है। अगर आपने इतना भी कर लिया तो आई बिलीव आपका जो स्टैटिक पोर्शन है उसमें से 80% 90% के आसपास का जो पेपर है वो कंप्लीट हो जाएगा। द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक इज सॉइल, ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है सॉइल, हॉर्टिकल्चर, उसके बाद फिशरीज, एनिमल हस्बेंड्री, एग्रोनॉमी, एग्री इंजीनियरिंग एंड इरीगेशन। दीज आर द मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स फ्रॉम एआरडी सिलेबस, एआरडी स्टैटिक सिलेबस, जिसमें से ज्यादातर टाइम क्वेश्चन एग्जाम में आपसे पूछा जाता है। ऑलराइट, सो दिस इज अबाउट द स्टैटिक पार्ट, आई होप दिस इज क्लियर। एंड द फाइनल गुरु मंत्र गाइज इज द कंटिन्यूअस रिविजन। देखो अब होगा क्या, इतनी सारी चीजें हैं लाइक यू हैव टू डू स्पॉटलाइट, ठीक है, यू हैव टू डू स्पॉटलाइट, यू हैव टू डू पीआईबी सेशंस, यू हैव टू डू गवर्नमेंट स्कीम्स, यू हैव टू डू एआरडी करंट, यू हैव टू डू इंडाइसेस एंड रिपोर्ट्स, ठीक है। एंड यहाँ पे इंडाइसेस एंड रिपोर्ट्स में याद रखना, तो यहाँ पे मैंने लिख रखा है इंडाइसेस एंड रिपोर्ट्स में आपको क्या क्या, जो हमारे एनुअल सर्वेस है वो भी करने हैं। एनुअल सर्वेस कौन कौन से, ठीक है, मैं एक बार बता देता हूँ। एनुअल सर्वेस लाइक बजट, यू हैव टू डू बजट, यू हैव टू डू इकोनॉमिक सर्वे, ये आप छोड़ नहीं सकते बिल्कुल भी। यू हैव टू डू इकोनॉमिक सर्वे, यू हैव टू डू NFHS, ठीक है, यू हैव टू डू सेंसस। तो जितने भी हमारे एनुअल सर्वेस होते हैं, ठीक है, वो आपको करके ही जाने हैं, यू कांट अफोर्ड टू लीव दीज, ठीक है। बजट से लास्ट टाइम भी एक दो क्वेश्चन आए थे, इकोनॉमिक सर्वे से भी क्वेश्चन आया था, राइट। NFHS वेरी रिसेंटली कंबाइन करके इन्होंने दिया है, तो देर इज अ चांस इसमें से क्वेश्चन आ जाए। तो जो हमारे एनरोल्ड स्टूडेंट है उनके पास एनुअल सर्विस का एक फोल्डर है, वो भी आपको करके जाना है, ठीक है। एंड टू ऑल द नॉन एनरोल्ड स्टूडेंट, ये जितने भी एनुअल सर्विस है इन सबके सेशन मैंने यूट्यूब पे लिए हुए हैं, तो इफ यू गाइज वॉन्ट टू वॉच दो सेशन यू कैन वॉच, राइट। एंड यस, फाइनली आई वॉज सेइंग कि इतनी सारी चीजें करने के बाद अब अगर आप कंटिन्यूसली रिवाइज नहीं करोगे तो देन देर इज नो बेनिफिट ऑफ डूइंग ऑल दीज थिंग्स। बिकॉज क्या होगा, आज आपने कोई चीज पढ़ी है, दो तीन दिन के बाद वो भूल जाओगे, तो उसका कोई फायदा नहीं होगा पढ़ने का। कि अब जो हमारे करंट अफेयर पार्ट है, देर इज नो कॉन्सेप्ट देयर, वहां पर कोई कॉन्सेप्ट तो है नहीं। यस, देर आर सर्टेन थिंग्स जहां पे आप कॉन्सेप्ट से रिलेट कर सकते हो, बट देर आर सर्टेन थिंग्स ऐसी भी हैं जो कि आपको याद करनी पड़ती हैं, यू हैव टू रिमेंबर, ठीक है। तो ऐसी चीजों के लिए हमें कंटिन्यूस रिविजन करना बहुत ज्यादा जरूरी है, उसके बिना देर इज नो यूज ऑफ डूइंग ऑल दीज थिंग्स, ऑलराइट। तो आई होप द स्ट्रेटजी टू स्कोर 70+ इन मेरिट सेक्शन इज क्लियर, एंड आई होप यू गाइज आर गोइंग टू स्कोर 70+ इन द मेरिट सेक्शन। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, आई विल सी यू इन द नेक्स्ट सेशन, गुड बाय, टेक केयर and God bless.